तो वेलकम टू माय यूट्यूब फैमिली। आप सभी कैसे? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, बेहतर होंगे। तो मैंने एक कंप्यूटर का कीबोर्ड मैंने परचेज़ किया है। तो आज की इस ब्लॉग वीडियो में कंप्यूटर का कीबोर्ड मैं लॉगिन करूँगा। और आप लोगों को अगर वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। देख सकते हैं यह कीबोर्ड अभी टेस्टिंग चल रहा है। और यह है कोकोनट लेमन का, यह है कंपनी का है। मैंने परचेज़ किया ऑनलाइन, यानी कि ऑनलाइन पे किया पैसा इनको। और देख सकते टाइपिंग करके, और हमें ट्राई करके दिखा रहा कि टाइपिंग हो रहा है कि नहीं इस कीबोर्ड के द्वारा। और प्लीज़ आप लोगों को अगर वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइबर हमें मोटिवेट करता है और वीडियो बनाने के लिए हमें आगे की ग्रह उत्तेजित करता है। जैसे कि यहाँ पर टेस्ट हो गया, इससे न्यू कीबोर्ड का यहाँ पर बिल वगैरह सब दिया है, GST काट कर यहाँ बिल हमें मिला है। क्योंकि हमारे जो पुराना जो कीबोर्ड था वह जरा डैमेज हो गया। मैंने जो कीबोर्ड परचेस किया था वो घर पर ला दिया हूँ अपना। ये और पर अपने देख सकते हैं जो परचेस किया था से कीबोर्ड मैं अपने इस कंप्यूटर पीसी के लिए लेकर आया था। पीसी है तो देख सकते हैं हमारा ये न्यू और मैं कीबोर्ड है। पीसी के साथ अपने कीबोर्ड देख सकते हैं किया हूँ मैंने अपने इस कंप्यूटर पीसी द्वारा। देख सकते हैं यहाँ पर सेटिंग किए हैं। और न्यू जो मैंने खरीदा है वह हमारा ये कीबोर्ड बहुत ही शानदार बेहतरीन चल रहा है। मैं जो कीबोर्ड देख सकते हैं मैंने खरीदा है, परचेस किया है। तो गाइस आप लोगों को वीडियो कैसा लगा? आप सभी आप लोगों को वीडियो कमेंट करें और कृपया करके आप लोग सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। शेयर करें, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। धन्यवाद।